हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करके ऑल नोटिफिकेशन को सिलेक्ट कर लें ताकि आप देख पाए हमारे सारे वीडियोस सबसे पहले। सर्दियों के मौसम में गर्मियों की तुलना में हार्ट अटैक के मामले अधिक बढ़ जाते हैं। यह दौर बुजुर्गों और बच्चों के लिए बहुत ज्यादा संवेदनशील होता है। इस मौसम में यदि शरीर में कुछ भी अलग बदलाव दिखे तो उसे नजरअंदाज नहीं करना चाहिए। दरअसल सर्दियों में ठंड की वजह से हाथ पैरों में सूजन, जुकाम, सिर दर्द और नियमित खांसी जैसे लक्षण आम हो जाते हैं। असल में लोगों को लगता है कि सिर्फ दिल के बाईं ओर दर्द, त्वचा पर चिपचिपाहट, उनींदापन, सीने में जलन आदि को ही हार्ट अटैक के लक्षण समझते हैं। लेकिन बहुत से ऐसे अनजाने खतरे हैं जिनके बारे में शायद आप नहीं जानते। आज हम आपको हार्ट अटैक के कुछ ऐसे सामान्य संकेत के बारे में बता रहे हैं जिनके बारे में शायद आप नहीं जानते होंगे। याददाश्त की कमी और भटकाव की भावनाएं हार्ट अटैक के संभावित लक्षणों में से माना जाता है। बैठे बैठे पसीने से भीग जाना भी दिल की परेशानी के कारण हो सकता है। बिना किसी कार्य या एक्सरसाइज के सामान्य से अधिक पसीना आना चिंता का विषय हो सकता है। इन लक्षणों को अनदेखा नहीं करना चाहिए और संभावित हार्ट अटैक के लिए इनकी जाँच की जानी चाहिए। असामान्य और लगातार रहने वाली थकान भी हार्ट अटैक का लक्षण हो सकती है। शरीर के ऊतकों की जरूरतों को पूरा करने के लिए दिल पर्याप्त रक्त पंप नहीं कर सकते। बॉडी ब्लड को कम महत्वपूर्ण अंगों, विशेष रूप से मांसपेशियों से दूर कर हार्ट और ब्रेन को भेजती है। दोस्तों, आपको ये वीडियो कैसा लगा और आपका इस बारे में क्या विचार है, ये हमें नीचे दिए कमेंट बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। साथ ही इस वीडियो को लाइक करें जिससे हमें और वीडियोस बनाने के लिए मोटिवेशन मिलेगा।